So good morning students, as we have already started with the chapter Inside Our Earth, in that we have covered the first topic, Interior of the Earth, in which we studied the three layers of the earth, crust, mantle and core. Core is divided into two parts, inner core and outer core. Today we are going to start with the second topic, that is about the rocks. First we are going to cover the rocks, then we are going to talk about the minerals. So rocks, so what is the meaning of rock? What is the definition of the rock? The earth crust is made up of rocks. And what is a rock? Any natural mass of the mineral matter that makes up the earth's crust. Koi bhi mineral ka jo natural mass hai jisse hamari earth crust bani hui hai, that is a rock. Rock can be of different color, size and texture. कलर आपको पता है, किसी भी कलर की हो सकती है, डिफरेंट कलर्स में है ये साइज. कोई बहुत ज्यादा ह्यूज रॉक्स होती है, कोई स्मॉल रॉक्स होती है. टेक्सचर होता है कि जब आप उनको टच करते हो, कुछ बहुत ही कोरस होती हैं, हार्ड होती हैं, और कुछ टच करने पे बहुत ही सॉफ्ट होती हैं. सो टेक्सचर, सो रॉक्स कैन बी ऑफ डिफरेंट कलर, साइज एंड टेक्सचर. अब हम इसमें नेक्स्ट टॉपिक जो करेंगे, टाइप्स ऑफ रॉक्स. टाइप्स ऑफ रॉक्स, so there are three types of rocks: igneous rocks, sedimentary rocks and metamorphic rocks. In today's lecture we are going to study the different types of rocks, how these rocks are formed and what are the uses of rocks, that we are going to cover. So first is igneous rocks. So pehle hum rock padhenge igneous rocks ke bare mein. So igneous, ye igneous word kahan se aaya hai? It comes from a Latin word ignis, which means fire. You can see on your book page number 8, there is a word origin. वहां पे भी ये mention किया गया है कि जो ignis है, that is from the Latin word which means fire. अब हमें सबसे पहले जो rocks बनती हैं, igneous rocks हैं, that's why we call them primary rocks. So how these rocks are formed? ये rocks form कैसे होती हैं? First, molten lava cools down. I have already told you ki what is the difference between magma and lava. What is the difference between magma and lava? Just raise hand if anyone can tell me what is the meaning, but how you can differentiate ki lava kya hai aur magma kya hai. Just raise hand. Manya, unmute kijiye apne aap ko and give me the meaning of lava and magma. Yes, Manya. Just tell me what is the meaning of lava and magma. Ma'am, lava is a molten rock. Magma is a molten rock that is inside the volcano. And ma'am, when that magma comes out of the volcano, that is called lava. Inside the earth surface. Jab wo molten material inside the earth surface hai, that is magma. But when it comes out, it is known as lava. So how igneous rocks are formed, now we are going to learn that. Molten lava that comes out from the volcano, it cools down, solidifies, solid ho jata hai wo, and kaun si rocks banti hai us time pe? Igneous rocks are formed. So molten lava cools down, it solidifies and igneous rocks are formed. Kyunki sabse pehle yahi rocks banti hai, that's why we called igneous rocks are also known as primary rocks. जब सबसे फर्स्ट रॉक्स बनती है, ठीक है. एंड दीज इग्नियस रॉक्स आर ऑफ टू टाइप्स. वन इज इंट्रूसिव, इंट्रूसिव इग्नियस रॉक्स एंड एक्सट्रूसिव इग्नियस रॉक्स. अब हम इनके बारे में पढ़ेंगे कि जो इंट्रूसिव इग्नियस रॉक्स हैं, ये कैसे फॉर्म्ड होती हैं, एक्सट्रूसिव इग्नियस रॉक्स कैसे फॉर्म होती हैं. अगर आप खुद भी देखो, इन एंड एक्स, इन मतलब इंटीरियर, अंदर अर्थ सर्फेस के अंदर, एक्स मतलब एक्सटीरियर, अर्थ के सरफेस के बाहर. सो दैट वी आर गोइंग टू लर्न. नाउ फर्स्ट वी आर गोइंग टू लर्न एक्सट्रूसिव इग्नियस रॉक्स. एज आई ऑलरेडी टोल्ड, एक्सट्रूसिव इसका मतलब हुआ एक्सटीरियर, एक्सटीरियर. अब इसकी प्रोसेसिंग कैसे है, हाउ दीज रॉक्स आर फॉर्म,
कि जो molten magma है that comes on the earth surface, जो वो earth surface पे बाहर आता है in the form of lava, it cools down and become solid. I am repeating again, how extrusive igneous rocks are formed. Molten magma when comes out on the earth surface in the form of lava, it cools down and become solid. इस टाइम पे जो रॉक्स बनती हैं, रॉक्स फॉर्म्ड इन सच वे आर कॉल्ड एक्सक्लूसिव इग्नियस रॉक्स. अब आप खुद सोचो कि जो मैग्मा इरप्ट होके बाहर आ गया, लावा आ गया, तो वो क्या होता है, ये बहुत इसको कूल डाउन होने को भी ज्यादा टाइम नहीं लगता. और जो रॉक्स जो ये बनती हैं, दे हैव वेरी फाइन ग्रेन स्ट्रक्चर. इनका जो रॉक्स है, एक्सक्लूसिव इग्नियस रॉक्स है, इनके जो ग्रेन स्ट्रक्चर है वो बहुत ही छोटे छोटे माहिन छोटे छोटे स्ट्रक्चर होते हैं. And the example of exclusive igneous rocks is basalt. Basalt is the example of exclusive igneous rock. अगर आपको exam में पूछा जाता है, give one example of exclusive igneous rock, so you can write the answer basalt. अगर आपको simple पूछा जाता है, give example of igneous rock, तो आप intrusive या exclusive में से भी कोई example लिख सकते हैं. But if they specify the type, then you have to write the specific answer. Fine. अब जो ये basalt rock है, you can also underline in your book also कि जो ये basalt rock है, जो हमारा Deccan Plateau है, that is made up of basalt rock. हो सकता है आज से लाखों साल पहले यहाँ पे volcanic eruption हुआ हो. हमने last time 6th में भी पढ़ा है कि जो Deccan Plateau है, जो lava plateau कि जो वहाँ पे lava erupt हुआ होगा, तो वहाँ पे जो soil है that is of black color. ठीक है, तो इन योर बुक ऑल्सो इट इज मेंशन कि जो डेक्कन प्लेटू है दैट इज मेड अप ऑफ बसाल्ट रॉक्स. नाउ द नेक्स्ट टाइप ऑफ इग्नियस रॉक्स इज इंट्रूसिव. इंट्रूसिव इटसेल्फ मीनिंग इज क्लियर. इंट्रूसिव इन इंटीरियर ऑफ द अर्थ. अब देखो, सारा का सारा जो मैग्मा है वो बाहर इरप्ट नहीं होता. फ्रॉम दिस इमेज यू कैन क्लियरली अंडरस्टैंड इंट्रूसिव इग्नियस रॉक्स फॉर्मेशन एंड एक्सक्लूसिव. एक्सक्लूसिव में क्या हुआ है कि जो मैग्मा था वो बाहर आके इरप्ट हो गया, लावा की फॉर्म में आ गया, कूल डाउन हो गया है और उन्होंने रॉक्स बना दिए. पर कुछ मैग्मा अर्थ के इनसाइड में ही रह गया है, वहां पे कूल डाउन हुआ है, उस टाइम पे जो रॉक्स बनेंगी दैट आर इंट्रूसिव इग्नियस रॉक. नाउ मोल्टन मैग्मा कूल्स डाउन डीप इनसाइड द अर्थ. अब मैग्मा जो है जो अर्थ के सरफेस में है, that cools down deep inside the earth, उस टाइम पे जो रॉक्स बनेंगी that are intrusive igneous. अब देखो, अर्थ के अंदर ऑलरेडी बहुत ज्यादा हाई टेम्परेचर होता है, प्रेशर होता है, तो इन रॉक्स को बनने को काफी टाइम लगता है. बिकॉज मैग्मा को कूल डाउन होने को, इट डजंट मीन कि वो सेकेंड्स में या आवर्स में कूल डाउन हो जाता है. समटाइम इट टेक्स मंथ्स और ईयर्स टू कूल डाउन एंड देन दे टेक द शेप ऑफ द रॉक्स. सो बिकॉज जो ये मैग्मा है इट कूल्स डाउन वेरी स्लोली, सो दे फॉर्म द लार्ज ग्रेन. जैसे हमने एक्सक्लूसिव में पढ़ा था कि उन रॉक्स के ग्रेन कैसे हैं, फाइन ग्रेन्स, बहुत ही फाइन ग्रेन्स हैं, पर इनको ठंडा होने को बहुत टाइम लगता है, तो इनके जो ग्रेन्स हैं दैट आर लार्ज ग्रेन्स. एग्जाम्पल इज ग्रेनाइट. एक्सक्लूसिव इग्नियस रॉक का एग्जाम्पल क्या था, बसाल्ट. इंट्रूसिव इग्नियस रॉक का एग्जाम्पल क्या है, ग्रेनाइट. अब मोस्टली आप सभी के घर कईयों ने देखा होगा कि यू आर हैविंग दिस ग्राइंडिंग स्टोन, जिसको हम हिंदी में कहते हैं सिलबट्टा, तो दैट इज मेड अप ऑफ ग्रेनाइट. नाउ जस्ट रेज हैंड इफ एनीवन कैन टेल मी कि ग्रेनाइट का यूज आपने कहीं और देखा हो अपने घरों में. जस्ट रेज हैंड, आई जस्ट वॉन्ट टू नो. सो स्टूडेंट, इफ यू सी अराउंड यू, आपकी जो किचन में जो आपके शेल्फ्स होती हैं, दैट आर मेड अप ऑफ ग्रेनाइट. आज जिनके भी घरों में आप देखना, अगर आप वहां पे, कईयों के मार्बल की भी होती हैं, पर मोस्टली आपने देखा होगा ब्लैक या डार्क ग्रीन कलर की वहां पे वो स्लैब्स बनी होती हैं, दैट आर ऑल्सो मेड ऑफ ग्रेनाइट. सो ग्रेनाइट किस तरह की रॉक है, दैट इज इंट्रूसिव इग्नियस रॉक. जो ये चैप्टर हम पढ़ रहे हैं ना, दैट विल हेल्प यू अ लॉट जब आप डे टू डे लाइफ में इस चीज को रिलेट करोगे. जैसे अभी आपको पता चला कि जो ग्राइंडिंग स्टोन है या जो हमारी किचन की जो स्लैब्स हैं वो किसकी बनी होती है, ग्रेनाइट. ठीक है, सो दीज आर द टू टाइप ऑफ इग्नियस रॉक. वन इज एक्सट्रूसिव
एक्सट्रोसी मैंने आपको ऑलरेडी एक्सप्लेन किया है कि जो मोल्टन मैग्मा है व्हेन इट कम्स आउट, जब ये मोल्टन मैग्मा लावा के फॉर्म में बाहर आता है, इरप्ट होता है, इट कूल्स डाउन, उस टाइम पे जो रॉक्स बनती हैं दैट आर एक्सट्रूसिव, बट व्हेन मोल्टन मैग्मा कूल्स डीप इनसाइड द अर्थ तो रॉक्स फॉर्म इन सच अ वे दे आर कॉल्ड इंट्रूसिव. बहुत इजी है लर्न करना. एक्सट्रूसिव मतलब एक्सटीरियर बाहर, इंट्रूसिव मतलब इंटीरियर अंदर. ठीक है, सो दीज आर द टू टाइप ऑफ igneous rocks, and igneous rocks are also called primary rocks. सबसे पहले यही rocks बनती हैं. Now I am going to move with the next slide. Sedimentary rocks. The second type of rocks that we are going to study are sedimentary rocks. So how these rocks are formed? ये rocks कैसे formed होती हैं? That we are going to learn now. Now अब आपको first image है. क्या पता लग रहा है यहाँ पे? इसमें ये है जो rocks हैं. They roll down, crack and hit each other. First step, they roll down, they crack and hit each other and broken down into small fragments. छोटे छोटे fragments में वो टूट जाती हैं. ऐसे देखो यहाँ पे roll down है, ये एक दूसरे से इनमें crack पड़ गए हैं, एक दूसरे को hit करते हैं and then they just break down into small fragment, छोटे छोटे pieces में बढ़ जाते हैं. इनको हम कहते हैं sediments. These are known as sediments. अब weathering of rocks you have already done. Weathering और erosion में क्या हो जाता है कि जो हमारे agents होते हैं जैसे running water है या फिर उसके बाद wind है, उन कारणों से क्या है जो हमारी rocks हैं वो टूट जाती हैं, उनके pieces हो जाते हैं, वो erosion में भी help करते हैं और एक जगह से दूसरी जगह ले जाने में दे हेल्प इन ट्रांसपोर्टेशन एंड डेपोजिशन आल्सो. अब जो ये सेडिमेंट्स हैं, अब दीज सेडिमेंट्स आर मेड, नाउ दीज सेडिमेंट्स आर ट्रांसपोर्टेड एंड डिपॉजिटेड बाय विंड. अब ये जो सेडिमेंट्स बन गए हैं, इन सेडिमेंट्स को एक जगह से दूसरी जगह कौन कैरी कर रहा है? विद द हेल्प ऑफ विंड एंड वाटर. वो एक जगह पे ले जाके इनको इकट्ठा कर देते हैं. दे जस्ट सेडिमेंट्स आर कंप्रेस्ड एंड हार्डन. यहाँ पे देखो इन सेडिमेंट्स को इकट्ठा कर दिया, एक दूसरे के ऊपर ये कंप्रेस्ड करते जाते हैं एंड दे फॉर्म द रॉक्स इन द फॉर्म ऑफ लेयर्स. आपने सैंडविच देखा होगा, सैंडविच की फर्स्ट लेयर होती है, फिर उसके ऊपर आप चीज रख देते हो, वेजेस रख देते हो, अलग अलग वेजेस की लेयर लगाते हो, फिर उसके ऊपर एक और लास्ट में एक ब्रेड रख देते हो, एक तरह से जो सैंडविच बन जाता है वो लेयर्स में बन जाता है. तो सेडिमेंट्री रॉक्स आर ऑल्सो फॉर्म इन layers. I am repeating the process again. How these sedimentary rocks are formed? First, rocks roll down, crack and hit each other. यहाँ पे देखो ये roll down हो रहे हैं, इसमें cracks पड़ जाएंगे. They hit each other और इससे क्या हो जाएगा? They broken down into small fragments. इन small fragments को हम कहेंगे sediments. अब इन sediments को they are carried away and transported and deposited to other place with the help of wind and water. Wind and water help them to transport from one place to another. वहाँ जाके deposit हो जाते हैं. Deposit होने पे ये एक दूसरे के ऊपर दबते चले जाते हैं, compressed हो जाते हैं, hard हो जाते हैं and at last they take the shape of the rock. And जो इस तरह से जो rocks बनती हैं that are called sedimentary rocks. ये layers की form में बनती. These are the second type of rocks. इस rocks के बारे में मैं आपको और भी बताती हूँ. These rocks contains fossils of plants, animals and microorganisms. इन में fossils हैं. ये देखिए, क्योंकि ये layers की form में बनते हैं तो यहाँ पे हमें यहाँ पे plants और animals और microorganisms के fossils मिल जाते हैं. So what are the fossils? Fossils क्या है? It's again a definition. Again it's on page number 8. आपके पेज नंबर 8 पे ये डेफिनेशन दी गई है. व्हाट आर फॉसिल्स? द रिमेन्स ऑफ द डेड प्लांट्स एंड एनिमल्स ट्रैप्ड इन द लेयर्स ऑफ रॉक. ट्रैप हो सकता है कि जब वहां पे सेडिमेंट्स आए हो तो वहां पे कुछ एनिमल्स या प्लांट लीव्स रही हो, उसके ऊपर फिर से उनकी लेयर बन गई हो तो वहां पे वो डाई हो गए तो उनके स्केलेटन्स रह गए. तो उस उनमें जो हमें अगर सिंपल क्वेश्चन आए इन विच रॉक वी फाउंड द fossils of plants and animals, the answer is sedimentary rocks. So what are fossils? Fossils are the remains of dead plants and animals trapped in the layers of rocks. जब वो rocks बन रही होंगी
उनके अंदर जो प्लांट्स और एनिमल्स ट्रैप्ड हो गए होंगे वो वहां पे डाई हो गए होंगे, उनके जो स्केलेटन्स हैं, उनके जो इंप्रेशंस हैं, दैट आर नोन एज फॉसिल्स. ओके, नाउ एग्जांपल ऑफ सेडिमेंटरी रॉक्स. सेडिमेंटरी रॉक्स के क्या एग्जांपल्स हैं? सैंडस्टोन, लाइमस्टोन एक्सेट्रा. यू कैन फाइंड आउट अदर नेम्स ऑल्सो. ठीक है, सो आई एम गिविंग यू टू एग्जाम्पल, सैंडस्टोन एंड लाइमस्टोन. सो दिस इज द सेकेंड टाइप ऑफ रॉक. ठीक है, अब हम करेंगे थर्ड टाइप ऑफ रॉक, दैट इज मेटामॉर्फिक रॉक्स. मेटामॉर्फिक, मेटामॉर्फिक कम्स फ्रॉम द ग्रीक वर्ड मेटामॉर्फोस. आपने मेरे को लगता है साइंस में मेटामॉर्फोसिस के बारे में पढ़ा होगा कि जहां पे एक फॉर्म से दूसरी फॉर्म में चेंज होते हैं, मोस्टली वो फ्रॉग वाले के, फ्रॉग उसमें पढ़ा होगा. तो इसमें भी हम जो मेटामॉर्फोस का मतलब देते हैं, दैट इज चेंज ऑफ फॉर्म, मतलब एक फॉर्म से दूसरी फॉर्म में चेंज होना. सो विच रॉक्स आर गोइंग टू बी चेंज? इग्नियस एंड सेडिमेंट्री रॉक्स. इग्नियस एंड सेडिमेंट्री रॉक्स, दे कैन बी चेंज इनटू मेटामॉर्फिक रॉक्स. हाउ दे कैन बी चेंज इनटू मेटामॉर्फिक रॉक? अंडर ग्रेट हीट एंड प्रेशर. जब बहुत ज्यादा अर्थ के सरफेस के इंटीरियर में जब बहुत ज्यादा हीट एंड प्रेशर हो जाएगा, सो इग्नियस एंड सेडिमेंटरी रॉक्स चेंज इनटू मेटामॉर्फिक रॉक्स. सो आई थिंक मेटामॉर्फिक रॉक्स आर क्लियर टू यू. मेटामॉर्फिक रॉक्स कैसे बनती हैं? जो इग्नियस और सेडिमेंटरी रॉक्स हैं, व्हेन दे अंडरगोस अंडर द ग्रेट हीट एंड प्रेशर, दे चेंज इनटू मेटामॉर्फिक रॉक. अब जैसे मैंने यहाँ पे आपको एग्जाम्पल दिया है, जो क्ले है वो चेंज हो जाती है स्लेट. ऑल दीज आर द एग्जांपल, दीज आर द इग्नियस और सेडिमेंटरी रॉक्स एंड दीज आर ऑल द मेटामॉर्फिक रॉक्स. क्ले चेंज इनटू स्लेट. लाइमस्टोन मैंने अभी आपको बताया, लाइमस्टोन इज अ सेडिमेंटरी रॉक दैट चेंज इनटू मार्बल. कोल दैट चेंज इनटू ग्रेफाइट. आपको पता है जो ये आपका जो पेंसिल, जो आप पेंसिल यूज करते हो उसमें जो ये आप जो आपका होता है, दैट इज ऑल्सो मेड अप ऑफ ग्रेफाइट. ठीक है, सो दिस इज द थर्ड टाइप ऑफ रॉक. फर्स्ट इज इग्नियस रॉक, सेकेंड इज सेडिमेंट्री रॉक्स, थर्ड आर मेटामॉर्फिक रॉक्स. टिल हियर इफ एनीवन इज हैविंग एनी डाउट यू कैन रेज हैंड, देन आई कैन क्लियर योर डाउट. नाउ द नेक्स्ट दैट वी आर गोइंग टू डू इज द यूजेस ऑफ रॉक्स. अब जो ये रॉक्स हैं ये हम कहाँ कहाँ यूज करते हैं? रॉक्स आर वेरी यूजफुल. अभी एक हार्ड होती हैं तो इनका कहाँ पे रॉक्स हेल्प इन मेकिंग रोड्स, रोड्स बनाने में. दे आर यूज्ड इन द कंस्ट्रक्शन ऑफ हाउसेस, बिल्डिंग्स, ब्रिजेस बनाने के लिए इनका यूज किया जाता है. और कई बार जो स्मॉल स्टोन्स होते हैं, जो रॉक्स को टूट जब रॉक्स टूट जाती हैं, दे चेंजेस इनटू स्मॉल स्टोन्स दैट आर यूज्ड बाय चिल्ड्रन इन डिफरेंट गेम्स. बहुत सारी गेम्स होती हैं, जैसे गर्ल्स होती हैं वो हॉप स्कॉच जिसको हम स्टापू बोलते हैं वो खेलती हैं, सेवन स्टोन्स पिट्ठूग्राम खेलते हैं. सो चिल्ड्रन दे यूज टू प्ले मैनी गेम्स. आज के टाइम पे मेरे को नहीं लगता कि स्टूडेंट्स आर यूज टू प्ले दीज टाइप ऑफ गेम्स बिकॉज यू आर हैविंग फोन और लैपटॉप, यू आर बिजी इन दैट. बट ट्राई टू प्ले दीज गेम्स ऑल्सो. ठीक है, रॉक्स आर सोर्स ऑफ केमिकल्स, क्योंकि जो रॉक्स हैं इसमें कई मिनरल्स भी मिलते हैं लाइक पोटाश, फॉस्फेट्स, और इनका हम यूज करते हैं. दीज आर यूज टू मेक फर्टिलाइजर्स, इनसे फर्टिलाइजर्स बनते हैं. लास्ट वन, सॉइल फॉर एग्रीकल्चर. अब आपको पता है सॉइल कैसे बनती है? वेदरिंग ऑफ रॉक्स, रॉक्स के टूटने से, इरोजन होने से, दैट चेंजेस इनटू द फाइन सॉइल और दैट इज यूज्ड आल्सो फॉर द एग्रीकल्चर. सो इन दिस वे वी कैन यूज द रॉक्स. रॉक्स कंस्ट्रक्शन में हेल्प करते हैं, ब्रिजेस बनाने में, रोड्स करने के लिए, बनाने के लिए. कई बार जो स्मॉल स्टोन्स होते हैं दैट आर यूज बाय चिल्ड्रन इन प्लेइंग डिफरेंट गेम्स, कौन सी गेम्स? मैंने अभी आपको बताया हॉपस्कॉच है, सेवन स्टोन्स है, और एक कई बार वो फाइव स्टोन्स जो गिट्टी वगैरह खेलते हैं, दैट टाइप्स ऑफ गेम्स आर देयर. इनमें कई तरह के केमिकल्स हैं, मिनरल्स मिलते हैं लाइक पोटाश, फॉस्फेट, दैट आर यूज टू मेक द फर्टिलाइजर्स. एंड द सॉइल दैट वी यूज फॉर द कल्टिवेशन दैट इज ऑल्सो फॉर्म ड्यू टू द वेदरिंग ऑफ rocks. So these are the uses of rocks. Today in the today lecture we studied meaning of rocks, types of rocks, how those rocks are formed and the uses of rocks. Okay.